आज अभी तो चल रही है बारिश बाहर, तो आज हम चलिए कुछ ड्राइंग करते हैं, वो भी बारिश से रिलेटेड ही हम आज की ड्राइंग करेंगे। तो अभी यहाँ मैंने वाइट कलर ले लिया है और इससे हमें पूरा कवर करने की ज़रूरत नहीं है। बस मैंने अपने घर का सीन अपने इमेजिनेशन से ड्रॉ करने की कोशिश किया है। आप लोग ऐसे ही सीख के अपने घर का भी ड्रॉ कर सकते हो और ये प्रोसेस बहुत ही मज़ेदार है। ये आर्टिस्ट लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है कि वो अपने इमेजिनेशन से अपने लिए ही कुछ ड्राइंग करते हैं। वैसे आप लोग मुझे एक आर्टिस्ट और एक क्राफ्टर दोनों कह सकते हैं। और जिस कैनवस पे मैं पेंट कर रही हूँ इस टाइम, ये कैनवस मैंने खुद से बनाया है। तो हम लोग बारिश में तो बहुत मज़े करते हैं, तो मैंने सोचा चलो इस कैनवस पे मैं यही बना लेती हूँ। तो मैंने आपको जैसा बताया था कि ये कैनवस मैंने खुद से बनाया है। तो ये कैनवस अगर आप बनाना चाहते हैं तो आप इस कैनवस को मेरे वीडियोस पे जाके देख सकते हैं, जहाँ मैंने और वीडियोस डाली हैं कुछ फ्लावर्स बनाने की और अलग अलग चीज़ों की। तो अगर आप बहुत चीज़ों में अलग अलग चीज़ों में इंटरेस्टेड है तो आप और अलग अलग चीज़ों आप मेरे प्रोफाइल वीडियोस पे जाके देख सकते हैं। तो अभी तो ये कंप्लीट हो रहा है, आधा कंप्लीट तो हो चुका है, पूरा कंप्लीट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। अगर हम पेंटिंग को थोड़ा टाइम लेके करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। तो अब मैंने यहाँ पर ब्राउन कलर ले लिया है ज़मीन को बनाने के लिए, क्योंकि पता नहीं मेरे घर की ज़मीनें भीगने के बाद ब्राउन हो जाती हैं। तो देखिए इतना तो हो गया, पर ये अभी इतना अच्छा नहीं लगा मेरे को। और यहाँ पर मैं अपने आप को ड्रॉ करूँगी। अभी आसमान नीला करना है। मैंने यहाँ पर डोम्स के कलर्स और कैमल के पोस्टर कलर्स का यूज़ किया, दोनों का मिक्स कॉम्बिनेशन है।